क्या आपने कभी देखा है जंगल के भैंस के बड़े बड़े सींगों के बीच एक चिड़िया अपना घोंसला क्यों बनाती है? ये सिर्फ इत्तेफाक है या प्रकृति का कमाल? ये बात वाकई दिलचस्प है। जंगल के भैंस के सींगों के बीच चिड़िया अपना घोंसला इसलिए बनाती है क्योंकि वहां उसका घर पूरी तरह से सुरक्षित होता है। शिकार करने वाले पक्षी जैसे बाज और कौवे वहां तक नहीं पहुंच पाते और ना ही जमीन पर होने वाले खतरों का सामना करना पड़ता है। भैंस का बड़ा शरीर और लगातार चलने की वजह से शिकारी जानवर और कीड़े भी दूर रहते हैं। इसके अलावा ये चिड़िया भैंस को भी मदद करती है। वो उनके शरीर पर लगे कीड़े मकोड़ों को खा जाती है। ये एकदम प्राकृतिक साझेदारी है जहां दोनों को फायदा होता है।